सलामैकम क्या हाल चाल उम्मीद है आप लोग साथ खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे तो बतूल की दुनिया में आपका खुश आमदीद अच्छा जी तो रात का टाइम और हम निकल गए कहाँ जा रहे हैं हम जा रहे हैं नाजमाबाद गोल मार्केट वहाँ पर एक बहुत बड़ी पाक चाइना मार्ट के नाम पर एक बहुत बड़ी मार्ट दुकान कह रहे हैं वो है जहाँ पर चाइना का हर माल मिलता है वो वाला माल नहीं हर माल दस रुपये हर माल दस रुपये नहीं लेकिन वहां पर पूरी चाइना की जितनी भी चीजें हैं आपको आराम से मिल जाती हैं अच्छा हम रात को कितने बजे निकले थे तो हम रात को निकले थे साढ़े दस पौने ग्यारह बजे के दरमियान गए थे वो बहुत लेट तक खुली रहती है और जाहिर सी बात है हम लेट इसलिए ले निकले थे कि भाई देर से आता है और भाई आए तो फिर हम गए थे तो ये है पाक चाइना मार्ट अच्छा जी तो यहाँ पर आपको देख नज़र आ गया यहाँ पर किस तरह का सामान मिलता है तो एंट्रेंस पे ही जो है ना ये सारे घर में जो नॉर्मली यूज़ होती हैं झाड़ू वाइपर लोटे बाल्टियाँ इस तरह की चीज़ें हैं ज़्यादातर आइटम प्लास्टिक से रिलेटेड हैं प्लास्टिक का बहुत बड़ी रेंज यहाँ पर मौजूद है ये देखें कितना सारा प्लास्टिक का सामान यहाँ पर है बहुत बड़े बड़े हर तरह के टप है हर की यहां मिल हैं। अच्छा हम इतनी रात को गए थे लेकिन वहां पर तब भी बहुत तो देख लें यहाँ पर इस टाइप का सामान इजिली आपको मिल जाएगा अच्छा ये क्या है ये है जिससे आप आराम से गार्लिक जो है क्रश कर सकें ये आपने नेट पे चीज़ें देखी होंगी वो चीज़ें हैं जो चाइना की चीज़ें आ रही होती हैं जिसके आप पर नेट पे बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट दिख रहे होते हैं कि कुछ पेजेस जो होते हैं वो ये सेल कर रहे होते हैं <coughs> तो बस ये वाली चीज़ें थी देखें यानी यहाँ पर हर तरह की चीज़ें थी यहाँ पर तो छोटे छोटे क्यूट से प्यारे से ग्लासेस थे जिसको देखकर मेरी बहन बड़ी एक्साइट हुई क्या आप ये देखो कितने प्यारे ग्लासेस हैं और ये वाले तो वाकई बहुत प्यारे से और छोटे छोटे से ग्लासेस थे वो चीज़ें भी हमें नज़र आ रही थी जो हम अपने बचपन में देखते थे आजकल वैसे नॉर्मली नहीं नज़र आती हैं जिन चीज़ों को देख कर बचपन में हमें होता था कि हम ये ले लें तो वो चीज़ें भी पुरानी पुरानी चीज़ें भी थी यहाँ पर पूरे जो है कप्स और ग्लासेस की वैराइटीज़ लगी हुई थी और ये इनका काउंटर था जहाँ पर जो है सारी पेमेंट वगैरह होती है उसके पास ही नौ ग्लासेस थे और कप्स थे उनकी बहुत ज़्यादा वैरायटी यहाँ मौजूद थी हर क्वालिटी में आपको मिल जाएंगी और यहाँ पर ये देखें ये एक जगह थी जहाँ पर प्लास्टिक की बहुत सारी चीज़ें थी बकेट वगैरह बच्चों की पॉटी वगैरह और किचन के रैक्स थे यहाँ पर जो प्लास्टिक के रैक्स होते हैं वो चीज़ें थी और ये देखिए स्टूल थे प्लास्टिक के यानी यहाँ पर प्लास्टिक की तो इतनी वैरायटी है इतनी वैरायटी है कि आपको हर चीज़ बहुत अच्छी लग रही होती है और आपका दिल जाता है कि हर चीज़ ले लो और कीमतें भी मुनासिब हैं बहुत ज़्यादा सस्ती नहीं है और बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं है तो ये देखें ये आपने देखा होगा आजकल नेट पे बहुत चल रहा है सोप का स्टैंड है ये यहाँ पर ज़्यादातर जो थे वो किचन और वॉशरूम की यूटिलाइजेशन थी यहाँ पर ये देखें सारी इस टाइप की चीज़ें थी यहाँ पर यहाँ तक कि बेकिंग का सामान भी बहुत अच्छा था आ, ये बेकिंग के जितने भी चीज़ें आती हैं वो चीज़ें थी और किचन का बहुत सारा सामान था यानी चीज़ें तो बहुत है। इतनी चीज़ें थी कि मैं समझ में नहीं आ रहा था क्या क्या रिकॉर्ड करूँ क्या क्या हम लें और क्या क्या हम ना लें ये वाला भी मामला हो रहा था कि आपको बहुत सी है ना यूनिक चीज़ें नजर आ रही थी जो आप अच्छा ये भी है ये इसके लिए है ये ले, ले लेते हैं तो इस तरह का भी बहुत सारा सामान मौजूद था दिल तो चार था खैर सभी ले लो लेकिन इंसान वही लेता है जो उसकी इसको जरूरत होती है देख जरूर रहते हम लोग कि क्या चीज है और किसके लिए है और कैसे यूज होगी वो जरूर कर रहे हम ये क्वालिटी कैसी है ये जरूर देख रहे थे लेकिन हर चीज लेने वाली नहीं होती तो बस अब यानी मैं आपको और चीजें भी दिखाऊंगी इसमें क्या क्या चीज़ें हैं अच्छा इधर है ना जो टिफिन होते हैं या वैसे प्लास्टिक बॉक्सेस होते हैं स्टोरेज बॉक्सेस उनकी भी बहुत बड़ी वैरायटी थी और यहाँ पर देखें ये छोटी छोटी चीज़ें जो नॉर्मली हर जगह मिल जाती हैं लेकिन यहाँ पर मामला ये यह था यहाँ पर एक ही शॉप पे सब कुछ था तो वो चीज़ बहुत अच्छी थी कि आप अगर कुछ लेने जाएं और आपको ये नज़र आ जाए बहुत सी चीज़ें होती हैं आप सोच रहे होते हैं कि ये कहाँ से मिलेगा कहाँ से मिलेगा लेकिन हमें समझ में नहीं आ रहा होता कि कहाँ मिलेगा देखिए यहाँ पर यहाँ तक के स्टील के भगोने और जो सिल्वर वगैरह के भगोने होते हैं वो भी थे यहाँ पर ये देखिए कितने सारे स्टोरेज बॉक्सेस है जो आपके किचन में यूज होते हैं प्लास्टिक की बहुत ज़्यादा चीजें हैं यहाँ तक के पोनी कैचर्स ये बच्चों के ये जो चाइना के माल होता है ये तो बहुत ही वैरायटी में था और जो है ना यहाँ पर नॉन स्टिक भी सामान बहुत मौजूद था तो बस जो मुझसे हो सका मैं थोड़ी थोड़ी क्लिप ले रही थी क्योंकि चीजें इतनी थी तो समझ में नहीं आ रहा था कि कहाँ से किस तरह से चीजें लूँ जैसे ये देखें ये बात के लिए आप लोग वो लेते हैं हम लोग तो ये नहाने के लिए था ये बड़ी एक नई चीज़ लगी थी और बहुत इजीली है कि आप ख़राब नहीं होता यहाँ पर ये छोटे से फ्रूट्स फॉक्स थे सीजर्स थी और ये ग्लोइंग स्टार्स जो होते हैं वो थे बच्चों के बहुत छोटे छोटे खिलौने उस टाइप की काफ़ी चीज़ें थी ये देखिए आपको नॉन स्टिक भी नज़र आ रही होंगी यहाँ बॉटल्स की बहुत बड़ी वैरायटी थी प्लास्टिक शॉप है तो बॉटल्स की थी मसाले रखने के लिए ये वॉशरूम वगैरह में रखने के लिए ऑर्गेनाइजर बहुत सारे थे और जो चकला बेलन होता है रोटी बनाने के लिए वो चीज़ें यहाँ बहुत मौजूद थी गाड़ी साफ करने के लिए वाइपर्स थे यानी इतना सामान था इतना सामान था कि मैं आपको मुझे याद भी नहीं है कि कितना वहाँ पर सामान था और क्या क्या उसके नाम थे ये देखें यहाँ पर। और इतने स्टोरेज बॉक्स इतने थे इतने हर तरीके के हर तरीके के स्टोरेज बॉक्स थे छोटे से छोटे बड़ा सा बड़ा जैसे यहाँ पर कॉर्नर ऑर्गेनाइजर था ये बहुत सारे तो ऑर्गेनाइजर भी बहुत थे बहुत थे यानी ये शॉप ऐसी है कि एक दफ़ा तो इधर विजिट करना चाहिए जो कोई भी नाज़ाबाद के करीब रहता है और उसे पता है गोल मार्केट तो वो जरूर जाए और देखे वहाँ पर जाकर ये देखें आपको सारी ये छोटी छोटी बॉल्स बच्चों के चीजें बहुत क्यूट क्यूट चीजें भी थी तो बहुत देर हो गई थी और फिर हम घर के लिए रवाना होना था हमें तो बस हम निकल आए थे फिर अच्छा जी तो रात में जो हम चीज़ें लेकर आए थे जहाँ पर हम गए थे पाक चाइना मार्ट पे तो वहाँ से हमने थोड़ी सी बहुत शॉपिंग की तो सबसे पहले तो ये हमने लिया टेप क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत थी कार्टन पैक करने के लिए और कार्टन क्यों पैक करने हैं वो भी आपको किसी ना किसी वीडियो में पता चल जाएगा अच्छा जी ये हमने नाइफ़ लिए यानी छुरी और इसकी कीमत लिखी हुई है एक सौ तीस रुपये और ये अच्छी खासी बड़ी है ये लिया फिर हमने ये लिया है क्योंकि हमारे यहाँ वो वाला पानी आता है फिल्टर का और हम होते हैं सेकेंड फ्लोर पे यानी सब ठीक है तो उसको ऊपर लाने के लिए बड़ा झंझट होता है तो भाई ने कहा कि ये ले लेते हैं इसमें आसानी हो जाएगी लाना एक ये लिया है ये नहाने का स्पंज टाइप है, है ये लिया है ये लिया ये तो आपको नज़र ही आ रहा होगा प्लेट रैक्स रे, है किचन के लिए लिया ये मुझे लेना था पहले ही असल चीज़ के लिए इसके ले गए थे और फिर हमने ये लिया है क्योंकि प्लास्टिक के लेते है, होते हैं ना ज़्यादातर है, तो वो टूट जाते हैं तो ये लकड़ी का है ये लिया और एक ये लिया ये वॉशरूम में लगाने के लिए क्योंकि हमारा पहला वाला जो है वो टूट के गिर गया था तो हमें इसकी ज़रूरत थी तो असल में जो हम गए थे वो ये दो चीज़ें लेने गए थे वहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इन शी आ करके एक दो दफ़ा और चक्कर लगाएंगे जिस चीज़ की ज़रूरत होगी तो हम ज़रूर लेंगे और अगर कोई भी नाजमाबाद के पास रहता है तो उसके लिए बहुत अच्छी चीज है वहाँ पर बहुत अच्छी वैरायटी है आपको बहुत सारी चीज़ें मिल सकती हैं तो बस ये हमने छोटी सी एक शॉपिंग की थी तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ और बस इस वीडियो को मैं यहीं पर ख़त्म करूँगी अपना बहुत ख्याल रखेगा और जितना हो सके प्लीज़ मुझे भी प्यार दें और मेरी वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करें और बताइए कि आप कभी उस मार्क में गए हैं जो जो नासमाबाद के करीब रहता है वो ज़रूर बताएं और मेरी वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना नहीं भूलेगा प्लीज़ अल्लाह हाफ़िज़ अपना बहुत ख्याल रखिएगा और अपने घर वालों का भी और अपने आप से प्यार करना सीखिए थैंक्स फॉर वॉचिंग और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक माय वीडियो कमेंट एंड शेयर और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा अल्लाह हाफिज़